guys, I'm Shreya. Welcome or welcome back to my channel. So for today's video, we are going to do a Nykaa haul. Yes, I know that you all have been waiting for this haul video since so long, and so am I. But due to the pandemic, the delivery situations were not good at all, and these products have been delivered to me now. Like some are from July, some August, some now. So there are a hell lot of products that I want to show to you. One more thing, as it is festive season, so the sales are like huge. 40%, 50%, 30%, you are getting a hell lot of sales. So you can go and shop because this is the best time to shop. Now without any further ado, let's get into the video. So the very first product is a moisturizer. It's the Biotique's Morning Nectar Moisturizer. Let me tell you, this is the third or the fourth bottle that I'm using of this particular moisturizer. It's a really, really good moisturizer. It's made for all skin types, and suits all skin types. Like, meri skin sensitive hai, so mujhe bahut hi kam products, you know, suit karte hai. But ye bahut acha hai for my skin, so I'll recommend to you all as well. The second product are these two liquid eyeshadows from Swiss Beauty. These are the eyeshadows. Let me tell you, these are highly, highly, highly pigmented eyeshadows. Let me swatch it for you guys. This one is my super favorite. I've ordered it recently and it's in the shade Rose Gold number 05. Let me know if you want to see all the shades from this eyeshadow range and I will definitely show it to you. This is the 05 shade. This is 06 and this is 05. These are really pigmented shades. You don't have to do anything. Just do a little bit of crease and apply the eyeshadow and you are done. That's what I've done today. I've mixed these two shades and made a, you know, charcoal gray sort of color out of it and applied it on my lids. And you can see it looks superb. The other product that I've ordered is a concealer. This is the Swiss Beauty concealer in the shade 02, that is Sand. This is the shade of the concealer. Ye concealer bang on hai, like ye bahut acha concealer hai. Bahut kam concealers hote hain jo aapki skin pe fit baithte hain. Like they are actually meant for your skin, and I feel the same with this. You can see how flawless my skin looks today, and isne mere skin ko pura, you know, highlight kar diya hai maine. Concealer hamesha aapko apne, you know, highlight points pe lagane chahiye. And this is a very blendable concealer. बहुत जल्दी blend हो जाता है और आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ता है. And इसका finish भी बहुत अच्छा. It gives you a pure matte finish, just like this. तो मुझे बहुत अच्छा लगता है concealer and I highly recommend. Plus the pricing point is of just 200. Don't worry, I'll mention all the pricing here and you can see the name, the pricing and everything. All the products are available on Nykaa as it's a Nykaa haul and links सबके description box में होंगे. So check that out. The next product is the highlighter. This is the Maybelline Master Chrome Highlighter. This has a really good finish. I had, you know, heard a lot about this highlighter and then planned to buy it. And I'm really satisfied with what it comes. It has this really nice texture. And I'm just applying it. You can see the instant glow that it gives to my face. And I'm really loving it for the price I paid. It's just a 550 rupees. And I got it for 350, I guess, on Nykaa because of the sale. So it's, I'm telling you, it's the best time to shop these products and this is really good. And the next product is this nail paint remover from Colourbar. Colourbar's nail paint remover are the best. Like this is really good. It doesn't fall off and it's very good. I use this. It's priced at approx 125 rupees and I got 93 or 94 rupees ka on sale. Again, a great deal. अगला प्रोडक्ट है ये नायका का ब्लैक मैजिक लिक्विड आईलाइनर. इससे मैं बिल्कुल भी सैटिस्फाइड नहीं हूँ बिकॉज ये जब मुझे मिला था तो इसकी वॉन्ड ब्रेक हुई हुई थी. मतलब उसकी वॉन्ड में एक इशू था, वो मैं आपको दिखाती हूँ. आई डोंट नो इफ यू कैन सी इट, क्योंकि इसकी वॉन्ड में एक, यू नो, इसका ऐसा निकला हुआ है जिसकी वजह से इफ मैं एक विंग बनाऊंगी तो वो बहुत ही मेसी सा हो जाएगा. सो मैंने इसको रिटर्न की रिक्वेस्ट डाली हुई है. एंड इसका लेकिन कलर पे ऑफ बहुत अच्छा है, जेट ब्लैक है, जैसा हम एक आई लाइनर को चाहते हैं कि वो हो. ए मैंने इतने रिकमेंडेशन सुने थे इसके एंड मुझे ट्राई करना था. एंड ट्रस्ट मी, मैंने मैक तो नहीं ट्राई किया मेकअप फिक्सर में, ये मेरा फर्स्ट मेकअप फिक्सर है. एंड नाउ आई कैन टेल एवरीबडी आई नो दैट मेकअप फिक्सर्स मेक योर गेम. एक तो ये सिर्फ 250 रुपीज का है एंड इतना अच्छा है, मतलब आपको कुछ नहीं करना, जस्ट शेक इट एंड स्प्रे इट ऑन योर फेस एंड यू आर डन. लाइक आपके फेस में ये हल्का सा शाइन तो देता ही है, साथ में आपका पूरा मेकअप को लॉक कर देगा, चाहे कितना स्वेट हो, कुछ भी हो, बहुत टाइम तक स्टे करने में हेल्प करता है. प्लस इसमें एलोवेरा है विद वाइटमिन ई, सो इसमें कोई साइड इफेक्ट का इशू तो नहीं आना चाहिए. प्लस एलोवेरा बहुत हाइड्रेटिंग होता है, तो ये, यू नो, आपको एक बेनिफिट के संग दूसरा मिल रहा है.
सो मुझे ये बहुत अच्छा लगा. मैंने अभी तक इसको 3-4 बार यूज किया है. मैंने अपनी लास्ट वीडियो में भी इसको यूज किया था, तो मैं तो बहुत सेटिस्फाइड हूँ इस प्रोडक्ट से. आप यूज करो एंड बताओ कि आपका व्यू क्या है इस पर. नेक्स्ट प्रोडक्ट्स आर दीज टू कॉम्ब्स फ्रॉम वेगा. वेगा के अप्लायंसेज एंड वेगा के कॉम्ब्स सब चीज बहुत अच्छी होती है. मैंने अभी एक वेगा का यू नो 3-in-1 स्ट्रेटनर कर्लर एंड क्रिम्पर ऑर्डर किया एंड आई एम यू नो मैं उसको ट्राई करने वाली हूँ एंड देन एक रिव्यू बनाने का सोच रही हूँ, ताकि आप लोग जो मेरी फैमिली हो आप भी उसको यूज कर सको एंड देख सको कि उसका रिव्यू कैसा है एंड क्या है वो. एंड आप क्योंकि मैंने जनरली सुना है कि जो 3-in-1 होते हैं वो अच्छे नहीं होते, लेकिन इतना कम प्राइस में हमें अगर कोई अच्छी चीज मिल सकती है तो हम क्यों ना ट्राई करें. सो इट वॉज प्राइस एट 1800 एंड मैंने 1100 का लिया है, तो मैं रिव्यू करूंगी, देखते हैं कैसा निकलता है. सो फिलहाल तो ये दो प्रोडक्ट्स हैं मेरे पास. ये एक नॉर्मल ब्रश की तरह मैंने मंगवाया एंड ये डेली कॉम्ब करने के हिसाब से यू नो आपको चाहिए होता है वॉल्यूम ब्रश. ये बाल में बहुत अच्छी वॉल्यूम देता है, प्लस ये एक ऐसे क्लीनर के संग आता है जिससे आप यू नो ऐसे जो आपके हेयर इसमें फंस जाते हैं, देख रहे हो आप, ऐसे ये सारे हेयर्स आप निकाल सकते हो. वरना नॉर्मल ब्रशेज में बहुत मुश्किल हो जाता है आपके यू नो अंदर घुसे हुए बालों को सही करना, बट इसमें आप बहुत इजीली वो कर सकते हो. सो अ प्लस फॉर दिस. एंड ये कॉम्ब भी बहुत अच्छा है. यहाँ पे ऐसे यू नो ब्रॉड थिंग्स आती हैं, यहाँ पे पतले वाले वो है, तो बहुत ही यूजेबल है. एंड मैंने करंटली ये दोनों कॉम्ब्स अपने मोस्ट फेवरेट बना रखे हैं एंड मैं इन्हीं से कॉम्ब करती हूँ. नेक्स्ट प्रोडक्ट भी वेगा का ही है. ये मैंने एक वेगा से यू नो बफर शाइनर एंड फाइलर मंगवाया था. ये बहुत ही कन्वीनियंट है, यहाँ से आप यू नो फाइल कर सकते हो, बफ कर सकते हो, सब चीज एक ही में मिल जाएगी, तो बहुत अच्छा है. जब भी मुझे घर में मैनीक्योर या पेडीक्योर करना होता है तो मेरे बहुत काम आता है. रेगुलरली में मेरे नेल्स बढ़े हैं तो फाइल करने में मुझे बहुत ईजी हो जाता है. नेक्स्ट प्रोडक्ट्स दैट आई एम गोइंग टू रिकमेंड एंड नॉट गोइंग टू रिकमेंड आर दीज टू. लाइक दिस वन आई वोंट रिकमेंड टू एनीवन for the price you pay and the thing you get, and this one for the price you pay and the thing you get I'll recommend to everybody. So these are the liners, sketch liners basically. ये वाला Maybelline का colossal eyeliner है and ये 550 rupees का आता है and sale पे आपको you know 400 या 300 कुछ का मिलेगा. एंड ये स्केच लाइनर प्लस पहला चीज तो इसका कलर जेट ब्लैक नहीं है, बहुत ही यू नो पता नहीं अच्छा कलर नहीं मिलता आपको. दूसरी चीज ये बिल्कुल स्टे नहीं करता. आप जरा से यू नो सी दिस, जरा सा मैंने टच किया एंड पूरा फैल गया है, स्मज हो गया है. एंड अगर आप अपने लिड पे लगा रहे हो, अपने आईज पे लगा रहे हो एंड ऐसे आईज खोलोगे थोड़ी देर बाद भी तो ऊपर यू नो इट गेट्स स्टक. सो मुझे बिल्कुल नहीं पसंद आया ये लाइनर फॉर द प्राइस आई हैव पेड. मेबेलिन नो. नेक्स्ट वन इज दिस 199 में मुझे 3 आई लाइनर पेन्स मिले. ये वाले ये भी स्केच लाइनर है, 36 आर का है एंड जेट ब्लैक. सी द डिफरेंस बिटवीन द टू लाइनर्स. इसमें ये कलर मिलता है एंड इसमें ये जेट ब्लैक आई लाइनर है ये वाला. प्लस स्मज नहीं होता, बहुत अच्छे से आप अपने आईज पे लगा सकते हो, बहुत टाइम तक स्टे करता है. मैंने अभी यही वाला आई लाइनर लगाया हुआ है. सी ये बहुत बड़ी मिथ है कि 80 रुपीज का आई लाइनर अच्छी चीज नहीं है, 550 का आई लाइनर बहुत अच्छी चीज है. मैंने खुद एक्सपीरियंस कर लिया, खुद आपको रिव्यू कर दिया कि 550 वाले ने क्या दिया और 80 रुपीज वाले ने क्या दिया. सो यू कैन सी दैट देर इज अ मेजर एंड अ लॉट ऑफ डिफरेंस. मे भी बहुत अच्छे अच्छे लाइनर्स मार्केट में होंगे 700-800 की भी कॉस्ट में, लेकिन ये 80 रुपीज में सब यूज कर सकते हैं. ये वाला बिल्कुल स्मज नहीं कर रहा है, ये वाला बहुत स्मज कर रहा है. सी सो दैट्स द डिफरेंस आई वॉन्ट टू शो यू. ये मेरा फेवरेट लाइनर है एंड आई डोंट बिलीव कि 550 के लाइनर्स में यूज करूंगी. आई यूज दिस 80 परमानेंटली. लास्ट बट नॉट द लीस्ट आई एम हैविंग दिस मस्कारा. इट इज द Maybelline's टोटल टेम्पटेशन मस्कारा. यू कैन सी इसका वॉन्ड कितना अच्छा है एंड ये आपके लैशेस को यू नो बहुत लॉन्गर एंड थिकर इफेक्ट देता है एंड बहुत अच्छा है. इसका फॉर्मूला बहुत अच्छा है, इसका टेक्सचर बहुत अच्छा है, लैशेस को बहुत ही फुलर लुक देता है. अगर आप आई लैश कलर से कर लोगे तो पता नहीं लगेगा कि आपने आई लैशेज लगाए हैं कि ये. जिनकी थिक लैशेज है, जिस मेरी बहुत लाइट लैशेज है तो मेरी लैशेज को उतना पता नहीं लगता, लेकिन जिनकी थिक लैशेज है या लॉन्ग लैशेज है उन पर ये मस्कारा बहुत ब्यूटीफुल लगेगा, उन्हें फिर आई लैशेज लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी. सो या गाइज दिस इज ऑल फॉर द वीडियो. आई होप यू लाइक्ड इट. इफ यू डिड देन डोंट फॉरगेट to like, share and subscribe to my channel. We'll do most of all videos in the festive season. The next one is a kurti haul video. Aap wonder kar rahe hoge main itni kurtis pehni hu. So yeah, haul videos aane wale hain. So stay tuned for that. Bye bye. Take care.